ତ ଫାଷ୍ଟ ଜିନିଷ ହେଲା, ଆଜିର ଟପିକ ହେଲା ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟ। କାଲି ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଫାଷ୍ଟ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରିଥିଲେ ରିଜର୍ଭ ବ୍ୟାଙ୍କ ଇଣ୍ଡିଆ ଉପରେ, ତାପରେ ତାର ଫଙ୍କସନ୍ ଦେଖିଲେ, ତାପରେ ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ସିଷ୍ଟମ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଦେଖିଲେ। ତ ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟ। ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟ ଯେତେବେଳେ ଆମେ କହୁଛେ, ଫିନାନ୍ସ ରିଲେଟେଡ, ଫିନାନ୍ସ ମାନେ ତ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ, ତ ତାକୁ ମୁଁ କିଛି ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରୁନି। ତ ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟ ମାନେ ତମେ କ'ଣ ବୁଝୁଛ? ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟରେ ବେସିକାଲି ଆମର ଫିନାନ୍ସିଆଲ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଗୁଡାକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଡିଲ୍ କରୁଛେ ଯୋଉ ମାର୍କେଟରେ, ତାକୁ ଆମେ ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟ କହୁଛେ। ଓଭରାଲି ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟ ଇଜ୍ ଏ ବ୍ରଡ୍ କନସେପ୍ଟ। ବ୍ରଡ୍ କନସେପ୍ଟ ମିନ୍ସ ସେଥିରେ ଆମର ଦୁଇଟା ମାର୍କେଟ ମିଶିକି ଅଛି। କ'ଣ କ'ଣ ନା, ମନି ମାର୍କେଟ ଆଉ କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟ। ତ ମନି ମାର୍କେଟ ଜିନିଷ, ଯୋଉ ମନି ମାର୍କେଟରେ ଯୋଉ ଜିନିଷ ଗୁଡା ହଉଛି ପ୍ରାୟ ଆମେ ସବୁ ଡିସ୍କସ କରିଛେ, ବଟ୍ ମନି ମାର୍କେଟ ସହିତ ଯୋଉ ଟର୍ମ ସବୁ ଆସୋସିଏଟ୍ ଅଛି ତାକୁ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରୁନାହାନ୍ତି। ତ ଏଥିରେ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରିବା ଯେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଦେଖିବା ମନି ମାର୍କେଟ। ମନି ମାର୍କେଟରେ ତାର ଯୋଉ ଟର୍ମ ଯୋଉ ଅଛି, ଭେରିୟସ୍ ଟର୍ମସ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରିବା। ତ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ଯେ ମନି ମାର୍କେଟକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କିଏ କରେ? ରିଜର୍ଭ ବ୍ୟାଙ୍କ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରେ। ତ ଡିଫରେଣ୍ଟ ମନି ମାର୍କେଟ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଆର୍ବିଆଇ ଯେତେବେଳେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରୁଛି, ଭେରିୟସ୍ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଥ୍ରୋରେ ମନି ମାର୍କେଟକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରୁଛି। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଆମେ ଜାଣିବା ଦରକାର ଯେ ହ୍ୱାଟ୍ ଆର୍ ଦ ମନି ମାର୍କେଟ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ହ୍ୱିଚ୍ ଆର୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲିଂ ବାଇ ମନି ମାର୍କେଟ। ଓକେ, ତ ଫିନାନ୍ସିଆଲ ମାର୍କେଟର ଗୋଟେ ଆସ୍ପେକ୍ଟ ହେଲା ମନି ମାର୍କେଟ, ସେକେଣ୍ଡ ଆସ୍ପେକ୍ଟ ହେଲା କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟ। କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟ ଇଜ୍ ରେଗୁଲେଟେଡ୍ ବାଇ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ବୋର୍ଡ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ତ କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟରେ ଆମେ କ'ଣ କ'ଣ ଦେଖନ୍ତି ନା, କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରିବା ପାଇଁ ସେବି କ'ଣ କରେ ନା, କିଛି ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ୟୁଜ୍ କରେ। ତ କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟରେ ଯୋଉ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ୟୁଜ୍ ହୁଏ ତାକୁ ଡିସ୍କସ କରିବା ଆଗରୁ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରିବା ଯେ ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ପ୍ରାଇମେରୀ ମାର୍କେଟ ଏଣ୍ଡ ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ମାର୍କେଟ। ଆମେ ପ୍ରାଇମାରୀ ମାର୍କେଟରେ କ'ଣ କରନ୍ତି, ସେକେଣ୍ଡାରୀ ମାର୍କେଟରେ କ'ଣ କରନ୍ତି ତାକୁ ଆମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ପଡିବ। ଦେନ୍ କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟରେ ଯୋଉ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ସବୁ ଡିଲ୍ ହୁଏ ବା ଯୋଉ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ସବୁ ୟୁଜ୍ ହୁଏ ସେଇ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ମାନଙ୍କୁ ଆମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ। ଯେମିତି ମୁଁ ଯଦି ପଚାରିବି ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଏ ବଣ୍ଡ, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଡିଭେଞ୍ଚର, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ସେୟାର, ଏଇସବୁ ଉପରେ ତମର ଓଭରଅଲ୍ ନଲେଜ୍ ଥିବା ଦରକାର। ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ତମେ ତମ ଏକ୍ସାମରେ ତମେ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିବ ତମେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଇଜିଲି ସଲ୍ଭ କରିପାରିବ। ଏଇ ଯୋଉ ସେବି କଥା ଆମେ ଆର୍ବିଆଇ ତ ଡିସ୍କସ କରିସାରିଛେ, ତ ଏବେ ଆମେ ସେବି ପାଖକୁ ଯିବା, ମାନେ ସେବିକୁ ନେଇକି ଏଥିରେ ଯୋଉ ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ଅଛି, ମାନେ ସେବିର ଟୋଟାଲ ଜିନିଷକୁ ତମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ। ତ ସେବି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପଢିବା, ସେବି ବିଷୟରେ ଆମେ ଦେଖିବା ସେ କେବେ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା, କ'ଣ କାହାକୁ ବେସ୍ କରିକି ତାର କାମ କ'ଣ, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଦ ଫଙ୍କସନ୍ ଅଫ୍ ସେବି। ତାପରେ ସେବିରେ ଆମର ଯେତେବେଳେ ସବୁ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହୁଏ, କିଛି ଭାଓଲେସନ୍ ହୁଏ, ସେତେବେଳକୁ କିଛି କେସେସ ଆସେ, ସେଇ କେସେସ ବା ସେଇ ଡିସିସନ ମାନଙ୍କୁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରି ହୁଏ କୋଉଠି, ସିକ୍ୟୁରିଟି ଆପୋଲେଟ୍ ଟ୍ରାଇବୁନାଲ। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିବା ସିକ୍ୟୁରିଟି ଆପୋଲେଟ୍ ଟ୍ରାଇବୁନାଲ ପରେ ଆମେ ଦେଖିବା କ'ଣ ନା, ଯେହେତୁ ସେବି କ'ଣ କରେ ନା, ଷ୍ଟକ୍ ମାର୍କେଟକୁ ବା ଆମର ଯୋଉ କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟକୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରେ, ସେଇ କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟକୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ବହୁତ ସାରା ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛି, ସେଇ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଗୁଡାକୁ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରିବା। ତ ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ, ତ ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜକୁ ନେଇକି ଆମେ ଆଗରୁ ସିମ୍ପଲି କ'ଣ ଜାଣିଛେ, ଏନ୍ଏସ୍ସି ବିଏସ୍ସି ଜାଣିଛେ, ନ୍ୟାସନାଲ ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ, ବମ୍ବେ ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ। ବଟ୍ ଏବେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛନ୍ତି, ଯେମିତି ସ୍ପଟ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଗୋଟେ ଅଛି, ଇଣ୍ଡିଆନ ଗ୍ୟାସ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛି, ଇଣ୍ଡିଆନ ଏନର୍ଜି ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ଅଛି, ଆଉ IFSCA ଏଇଟା ଯୋଉ ନୂଆ ଆସିଛି, ଇଣ୍ଡିଆନ ଆମର ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ ଫିନାନ୍ସିଆଲ ସେଣ୍ଟର ଯୋଉଟା। ତାପରେ ଏତିକି ପଢିଲା ପରେ ସେବି ସହିତ ଆସୋସିଏଟେଡ୍ ଫଟକା, ଫଟକା ବିଷୟରେ ମୁଁ ଡିସ୍କସ କରିବି, ଆଉ CRA କ୍ରେଡିଟ ରେଟିଂ ଏଜେନ୍ସି କ'ଣ ସବୁ, ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ଆମେ ଡିସ୍କସ କରିବା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଦେଖିବା ମନି ମାର୍କେଟ। ଓକେ, ତ ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ମନି ମାର୍କେଟ କି କହିପାରିବ, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ମନି ମାର୍କେଟ କାହାର କିଛି ଆଇଡିଆ ଅଛି? ମନି ମାର୍କେଟ ଯେତେବେଳେ ଟର୍ମ ଆସୁଛି ସେତେବେଳେ ଗୋଟେ ସିମ୍ପଲ ଜିନିଷ କ'ଣ ନା, ବେସିକାଲି ମନି ମାର୍କେଟ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ବୁଝୁଛେ ସେତେବେଳକୁ ବେସିକ ଜିନିଷ କ'ଣ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ସର୍ଟ ଟର୍ମ ମାର୍କେଟ। ସର୍ଟ ଟର୍ମ ମାର୍କେଟ, ତ ଆମର ଯୋଉ ବେସିକାଲି ଏଥିରେ ସର୍ଟ ଟର୍ମ ମାର୍କେଟ ତ ଆମେ ଜାଣିଛେ, ଲଙ୍ଗ ଟର୍ମ ମାର୍କେଟ ହେଲା କ୍ୟାପିଟାଲ ମାର୍କେଟ। ବଟ୍ ମନି ମାର୍କେଟ ତାକୁ କ'ଣ ପାଇଁ କୁହାଯାଉଛି, କ'ଣ ପାଇଁ ନା, ଏଥିରେ ମନି ମାର୍କେଟ କ'ଣ ଏଇଥିପାଇଁ କୁହାଯାଉଛି, ତମେ ଜାଣିଛ ସପୋଜ ଗୋଟେ ମୁଁ ଚେକ୍ କହିବି, ବ୍ୟାଙ୍କ ଚେକ୍, ବ୍ୟାଙ୍କ ଚେକ୍ ଆଉ ଡାଇରେକ୍ଟ କ୍ୟାସ୍, କୋଉଟା ବେଶୀ ଲିକ୍ୱିଡ କିଏ କହିପାରିବ, କାହାର ଲିକ୍ୱିଡିଟି ବେଶୀ?
चेक रो लिक्विडिटी बेसी ना कैश रो लिक्विडिटी बेसी? कैश रो कैश रो कौन पई माने इंस्टेंट वैल्यू रे अनुसार एक्सचेंज कर दे परियो माने जे कोनो परचेज के जहा लागो एटा इंस्टेंट। हां तो जे कोनो सी जगह रे हमें पैसा देकी खर्च कर परिवा बट चेक टा सबुतरे एक्सेप्ट करनती नै देखिवो तो सेति पई हमरो कैश टा बेसी लिक्विडिटी बेसी लिक्विड सेति पई ए जो मनी मार्केट रे जो जिनसो को हमें डील करंती प्राइस सही हमरो जो बहुत जल्दी हमरो लिक्विड हमरो जो लिक्विडिटी जो थरे बेसी रहउ छी जो इंस्ट्रूमेंट मानो करे सही इंस्ट्रूमेंट गुडा को बेसिकली मनी मार्केट रे डील करा जाए। बट शेयर जते बेले हमें परचेज करू छे बा बॉन्ड जते बेले परचेज करू छे सेते बेले को देखिबो तार टर्म गुडा थिबो 2 वर्ष 3 वर्ष एमती सब थिबो ना नहीं। बट मनी मार्केट रे हमें बेसिकली कोन करंती ना शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल एसेट गुडा जोटा की जहार मैच्योरिटी बेसिकली 1 ईयर पीरियड जाए थाए सही टाकु हमरो ट्रेडिंग करा जाए। ओके तो इतरे जदी हमें देखिबा मनी मार्केट रे ताले मते पचारि परिबो जे मनी मार्केट रे के पार्टिसिपेट करंती मार्केट माने कोन के जने किनु थिबो के जने बिक्री करथुबो ना नै तो मनी मार्केट रे पार्टिसिपेंट्स किए मनी मार्केट रे के सब पार्टिसिपेट करंती तमे जतो बेले दुकान को जाउछो दुकान को गला बेले देखिबो तमे भलिया कस्टमर भी बहुत थिबे तापर बहुत व्यापारी भी थिबे सेमती मनी मार्केट रे भी से भलिया ही चले। तो पार्टिसिपेंट्स माने मन रखो मनी मार्केट रो पार्टिसिपेंट किए किए हि परिबे ना आरबीआई बैंक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी म्यूचुअल फंड इंश्योरेंस कंपनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ए सब होला मनी मार्केट रो पार्टिसिपेंट्स। ओके सो मनी मार्केट मते पचारी परियो ताले मनी मार्केट ता कोठी अछि सो मनी मार्केट रो सेमती किछि प्लेस न थाए। ओके तो मनी मार्केट रो सेमती किछि प्लेस न थाए सो देयर इज नो फिक्स प्लेस टू बाय एंड सेल दीज सिक्योरिटीज। ओके आउ ट्रांजैक्शन जोठी हमरो कोठी भी हे परिबो माने आमे जेतो देखु छ ऑनलाइन रे भी आमे ट्रांजैक्शन कर दउ छ बैंक को जेकी भी ट्रांजैक्शन कर सेमती किछि तर फिजिकल प्लेस अछि कि फिजिकल प्लेस सेमती किछि नै जो बैंक रे जेकी आमे जहां जेमती पैसा काढिया कथा काढु छ जो एटीएम को जेकी काढु छ हां नै सो देयर इज नो फिक्स प्लेस टू बाय और सेल। तो मनी मार्केट को बुझिया पई हमरो बहुत सारा टर्म अछि तो से टर्म उडा को आमे जानिबा दरकार तो एट लेखो टर्म्स रिलेटेड टू मनी मार्केट फर्स्ट हला कॉल मनी सेकंड हला नोटिस मनी क्वेश्चन आसीबो एटा क्वेश्चन ऑलरेडी यूपीएस रे बोध पचारी सारी टर्म मनी वाइल्ड टू मैच्योरिटी वाईटीएम वाइल्ड यील्ड टू मैच्योरिटी कूपन रेट। तो कॉल मनी हमें कहा को कहबा कॉल मनी बेसिकली कौन ना सपोज आरबीआई गोटे बैंक कह मतलब पैसा दे आरबीआई को आरबीआई कह को मनी तो दरकार कॉल मनी दरकार ना नोटिस मनी दरकार ना टर्म मनी दरकार तो बैंक कह मतलब कॉल मनी दरकार आरबीआई कौन कर कॉल मनी टा बेसिकली गोटे दिन था तार वैलिडिटी के गोटे दिन वन डे तार तार जो वैलिडिटी के वन डे टर्म टा के वन डे तो नोटिस पीरियड नोटिस मनी जो कहार वैलिडिटी के 2 to 14 days कॉल मनी 1 days बा ओवरनाइट हमें कहि परिबा नोटिस मनी 2 to 14 days और टर्म मनी 15 days to 1 year बुझि पारलो कॉल मनी नोटिस मनी टर्म मनी। तो यील्ड टू मैच्योरिटी माने कौन यील्ड टू मैच्योरिटी माने एटी खाली जस्ट लिखि द एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न ताले एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न को माने को जिंसो को हमें एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न कर छु हमें किछि जिंसो इन्वेस्टमेंट करथिबा सपोज हमें बैंक रे पैसा डिपॉजिट कर छु बा हमें फिक्स डिपॉजिट कर छु बा हमें शेयर रे हमें इन्वेस्टमेंट कर छु केति की हमें एक्सपेक्टेड करू छु केति की रिटर्न हमें पाइबा 14% ना 10% एंड 7% तो सिक्योरिटी जेतबेले हमें मार्केट टू परचेज करू छु
तार एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न को हमें कौन कहूँ यील्ड टू मैच्योरिटी कूपन रेट कूपन रेट कूपन रेट कौन इंटरेस्ट रेट तो बेसिकली स्पेसिफाइड इंटरेस्ट रेट ऑन ए फिक्स्ड मैच्योरिटी सिक्योरिटी फिक्स्ड एट द टाइम ऑफ इश्यू सपोज आरबीआई कह आरबीआई जो बैंक आरबीआई बैंक भितर किनाकिणी चलती ओके तो आरबीआई कौन कर ना बैंक को पैसा मांग बैंक पैसा दबो तो आरबीआई ता बदल कौन दबो ना गोटे ट्रेजरी बिल दबो ओके तो ट्रेजरी बिल टा बेसिकली वन टाइप ऑफ बॉन्ड तो जिते बड़े आरबीआई जो ट्रेजरी बिल दबो सेते बड़े को से जो ट्रेजरी बिल रे वैल्यू लिखा ही थी 95 100 रुपीज ओके 100 रुपीज बट बैंक जिते बड़े बैंक जिते बड़े आरबीआई टू से पैसा टा नेबो सेते बड़े को डिस्काउंट रे नेबो केते नेबो 95 रुपीज रे नेबो तो 95 रुपीज रे नेले से जिते बड़े मैच्योरिटी हेबो से जो 1 ईयर कि जते वर्ष हो मैच्योरिटी हेला परे से जो फेस वैल्यू जति के लिखा हितबो 100 तो से जो 100 टा हमरो कोन ना फेस वैल्यू तो ए जो एटा हला रीडिस्काउंटिंग करा जाउची बट एथरे जदि लिखा हितबो जे कूपन रेट 2% कूपन रेट 2% जदि हेतिबो ताले फेस वैल्यू रो 2% जति के हेबो 102 से के पाइबो बैंक पुनी उतरे जेतबेले पैसा रिटर्न पाइबो सेतबेले को 102 रुपीस पाइबो ओके सो एटा हला कूपन रेट माने सिंपली तमे जेतबेले फिक्स्ड डिपॉजिट करूचो बैंक मान करे जोडा इंटरेस्ट रेट सेमती तारो एटा कोन बॉन्ड मार्केट से तमे डील करचे बा हमर जो ट्रेजरी बिल बा हमर जो ट्रेजरी बिल किमा हमर जो लॉन्ग टर्म जो डेटेड सिक्योरिटी से सब जिन सब डील करचो सेति पई हमें ए जो कूपन रेट कथा को हमें कंसीडर करूचे तो यील्ड टू मैच्योरिटी और कूपन रेट तमे बुझी पारलो कूपन रेट हला सिंपली इंटरेस्ट रेट इन बेसिकली मनी मार्केट आमे जेतो कहूचे सेटा इंटरेस्ट रेट कूपन रेट को कहूचे जे केति की परसेंट इंटरेस्ट मते मिलिवो तो ए जो चारटा टर्म बुझी पारलो तो किछि आउ किछि किछि इंपोर्टेंट टर्म अछि तो एट देखो गोटे अछि ट्रेजरी बिल ट्रेजरी बिल ताले कौन ट्रेजरी बिल गोटे मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट कौन पे दरकार ना शॉर्ट टर्म फाइनेंस पे दरकार शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट पे दरकार शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट पे दरकार तो कहार शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट होची गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट होची मन रखिबो ट्रेजरी बिल के दिए गवर्नमेंट दिए बट गवर्नमेंट एक्चुअली दिए नी आरबीआई दिए ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट तो जेते बेले गवर्नमेंट ट्रेजरी बिल इश्यू करे ता माने कौन एटा ट्रेजरी बिल वन टाइप ऑफ बॉन्ड तो गवर्नमेंट जेते बेले से ट्रेजरी बिल दे दिए बा इश्यू करे सेते बेले को से कौन करे ना फाइनेंस रेज करे शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट ताकू दरकार हुए माने शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट को बेस करी की से ट्रेजरी बिल इश्यू करे तो सेते बेले से जो पैसा जे इन्वेस्टमेंट करी थाए पुनी आउ थरे जेते बेले से ट्रेजरी बिल टा रिटर्न करे से हाई अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट पाए बट हमरो सिंपली कौन ट्रेजरी बिल रे सिंपली कौन हुए ना सेथरे ए जो कूपन रेट जो हमें कहूचे कूपन रेट इंटरेस्ट रेट बेसिकली जीरो थाए ताले कौन पे इन्वेस्टर माने किणंती इन्वेस्टर माने कौन पे किणंती से ट्रेजरी बिल को माने बेसिकली सेथरे कौन हुए ना रीडिस्काउंटिंग हुए डिस्काउंटेड सिक्योरिटी को आ जाए सेथि पे माने जो ए बुझौतली तुमको सपोज से हमरो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आरबीआई जो बेसिकली कौन करिवो ना बैंक को सपोज से जो फेस वैल्यू लिखाई थिवो 100 टका सही ट्रेजरी बिल टा दे दबो बट बैंक जेते बेले एबे पे करिवो केते 95 रुपीस पे करिवो तो से जो मैच्योरिटी हे गला परे पुनी जेते बेले ट्रेजरी बिल टा फेरेबो सेते बेले को से 100 टका पाइबो ओके सो सही जो सेतरे आउ किछि इंटरेस्ट रेट किछि कैलकुलेशन हबोनी बट एटा को केस रे एटा बेसिकली ट्रेजरी बिल केस रे बट जदि आमे देखिबा शेयर जहाँ भी परचेज करूछु सिक्योरिटी फिक्योरिटी आमे निजो परचेज करूछु सेतरे हमरो एटा नाही माने सेथरे इंटरेस्ट रेट भी थाए आउ रीडिस्काउंटिंग सिस्टम थिले थाए न थाए माने बेसिकली ए जो ट्रेजरी बिल रे रीडिस्काउंटिंग बा डिस्काउंटिंग बेसिस रे हमरो ट्रेजरी बिल टाकु इशू करा जाए सो ट्रेजरी बिल बेसिकली कौन हुए ना ट्रेजरी बिल रो जदि किए ट्रेजरी बिल को किणिबो किए बेसिकली मु जेमदि तुमको बुझेली गवर्नमेंट आरबीआई किणिबो किबा आरबीआई बिक्री करिवो कमर्शियल बैंक किणिबो एनबीएफसी किणिबो एलआईसी किणि पारिबो यूटीआई किणि पारिबो त एई सब जिनसो बेसिकली आमे कोन देखथले एमाने सब पार्टिसिपेंट मनी मार्केट रो त एमाने सब सेई जिनसो उडा को ट्रेजरी बिल को परचेज करि पारिबे
ଆଉ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ଟା ମନେ ରଖିବ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ରିସ୍କ ଫ୍ରି ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ରିସ୍କ ଫ୍ରି ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ କ'ଣ ପାଇଁ ନା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦଉଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଏଇଟା କୋଉ ପ୍ରାଇଭେଟ କମ୍ପାନୀ କି ପ୍ରାଇଭେଟ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲର ନାହିଁ ସେଥିପାଇଁ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ରିସ୍କ ଫ୍ରି ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଆଉ ଏଇଟା ବହୁତ ଲିକ୍ୱିଡ କ'ଣ ପାଇଁ ନା ଏଇଟା ସର୍ଟ ଟର୍ମ ତ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ହେଲା ତିନିଟା ଟାଇପ୍ର ଭ୍ୟାଲିଡିଟି ଅନୁସାରେ ତିନିଟା ଟାଇପ୍ର ଗୋଟେ ହେଲା 91 ଡେଜ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା 182 ଡେଜ୍ 364 ଡେଜ୍ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ତ ଯେତେବେଳେ ଆର୍ବିଆଇ କ'ଣ କରିବ ନା ଆର୍ବିଆଇ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ଇସ୍ୟୁ କରିବ ସପୋଜ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ଗୋଟେ କିଣିବ ବ୍ୟାଙ୍କ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍କୁ କିଣିବ ସିଏ 91 ଡେଜ୍ ବାଲା କିଣିବ କି 182 ଡେଜ୍ ବାଲା କିଣିବ ସେଇ ତାର ଭ୍ୟାଲିଡିଟି ଅନୁସାରେ କିଣିବ ସପୋଜ୍ 182 ଡେଜ୍ ଭ୍ୟାଲିଡିଟି ବିଷୟରେ 182 ଭ୍ୟାଲିଡିଟି ଥିବ ଯୋଉ ଯୋଉ ମେଚ୍ୟୁରିଟି ବା ଯୋଉ ଯୋଉ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ସେଇଟା କିଣିବ ସେଇଟା କିଣିଲା ପରେ ସେ 182 ଡେ ଭିତରେ କ'ଣ ହବ ନା ସେଇ ସେଇ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟଟା ସେ ପାଇବ ବା ସେଇ ଯେତେବେଳେ 95 ରୁପିଜଟା 100 କେତେବେଳେ ହବ ଏଇ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ଼ଟା ଯେତେବେଳେ କ୍ରସ୍ କରିବ ଓକେ ତ ବେସିକାଲି ତିନିଟା ଟାଇପ୍ର ଭ୍ୟାଲିଡିଟି ଅଛି 91 ଡେଜ୍ 182 ଡେଜ୍ 364 ଡେଜ୍ ଆଉ ଏଇଟା ତ ମନେ ରଖିପାରିବ ଗୋଟେ ବର୍ଷ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଆମର ଯୋଉ ମନି ମାର୍କେଟ୍ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ସେଥିପାଇଁ 364 ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଆଉ 91 ଡେଜ୍ 182 ଡେଜ୍ ଏଇଟା ଇଜିଲି ମନେ ରଖିପାରିବ ଓକେ ତ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅବାଉଟ୍ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍କୁ ଛାଡ଼ିକି ଆଉ ଗୋଟେ ଟାଇପ୍ର ବିଲ୍ ଅଛି କ୍ୟାସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ କ୍ୟାସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ 2010ରେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହେଇଥିଲା ଯୋଉଟା କି ଏଇଟା ବି ଆମର ସର୍ଟ ଟର୍ମ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଯୋଉଟା କି ଆର୍ବିଆଇ ସେଲ୍ କରିକି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବିହାଫ୍ରେ ସେଲ୍ କରିକି ସେ ମନି ରେଜ୍ କରେ ତାହେଲେ କ'ଣ ନା ବେସିକାଲି କ୍ୟାସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ର ଟେନ୍ୟୁର୍ କେତେ ନା ଲେସ୍ ଦାନ୍ 90 ଡେଜ୍ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିଲେ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ର ଟେନ୍ୟୁର୍ କେତେ 91 ଡେଜ୍ 182 ଡେଜ୍ 364 ଡେଜ୍ ବଟ୍ କ୍ୟାସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ର ଭ୍ୟାଲିଡିଟି ହେଲା ଲେସ୍ ଦାନ୍ 92 ଡେଜ୍ ଓକେ ମାନେ ଆଇଦର୍ ସେ 7 ଡେଜ୍ ହେବ 15 ଡେଜ୍ ହେଇପାରିବ 84 ଡେଜ୍ ହେଇପାରିବ 90 ଡେଜ୍ ହେଇପାରିବ ଏସବୁ ମାନେ 91 ଡେଜ୍ର ତଳକୁ ତ ବେଳେବେଳେ ତମକୁ ପଚାରିବ ଯେ ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଡିଫରେନ୍ସ ବିଟୱିନ୍ କ୍ୟାସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ ଆଉ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ କନ୍ସେପ୍ଟ ଅଛି ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଦେଖ ଏଇସବୁ ଯୋଉ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରୁଛେ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ହଉ କି କ୍ୟାସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ ହଉ ସେଇଟା କାହାର ପଇସା ଦରକାର ହଉଛି ସେଇଟା ଆଗ ଜାଣିଥିବା ଦରକାର ମୁଁ ବାରମ୍ବାର କହୁଛି କ'ଣ କହୁଛି ନା ଆର୍ବିଆଇ ଅନ୍ ବିହାଫ୍ ଅଫ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସେଇ ଜିନିଷ ଗୁଡାକୁ ଇସ୍ୟୁ କରନ୍ତି କ'ଣ ପାଇଁ ଇସ୍ୟୁ କରନ୍ତି ନା ମନିକୁ ରେଜ୍ କରନ୍ତି ମନି ସେମାନଙ୍କୁ ମିଳେ ସେଥିରେ ପୁଣି ଯାଉଥରେ ଯେତେବେଳେ ଟର୍ମ ଫେରିଯାଏ ଟର୍ମ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଯାଏ ସେଇ ପଇସାଟାକୁ ପୁଣି ଯାଉଥରେ ସେମାନେ ରିଟର୍ନ କରିଦିଅନ୍ତି ଓକେ ତ ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ତ ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ କେମିତି ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହେଇଥିଲା ନା ଏଇଟା ଗୋଟେ ବେସିକାଲି ଆର୍ବିଆଇ ଓ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଭିତରେ କ'ଣ ଗୋଟେ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ହେଇଛି ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟରେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ବେସିକାଲି କ'ଣ ହୁଏ ନା ସପୋଜ୍ ଗୋଟେ ଆମର ଯୋଉ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ବଜେଟ୍ ମେକିଂ କରେ ବଜେଟ୍ ମେକିଂ କଲା ବେଳକୁ ଯୋଉ ପଇସାକୁ ରେଜ୍ କରେ ବା ଯୋଉ ପଇସାକୁ ରେଭିନ୍ୟୁ ଆସେ ସେଇ ବର୍ଷ ପାଇଁ ରେଭିନ୍ୟୁ କଲେକ୍ସନ୍ ହୁଏ ତାପରେ ସେ ଖର୍ଚ୍ଚ ବି କରେ ତ ବେଳେବେଳେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଯେତିକି ରେଭିନ୍ୟୁ ଆସେ ଆଉ ଖର୍ଚ୍ଚ ହୁଏ ତା ଭିତରେ ଗୋଟେ ମିସ୍ମ୍ୟାଚ୍ ହୁଏ ତ ସେ ଯୋଉ ଟେମ୍ପୋରାରୀ ମିସ୍ମ୍ୟାଚ୍କୁ ଦୂର କରିବା ପାଇଁ କ'ଣ ହୁଏ ନା ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଦରକାର ହୁଏ ତ ବେସିକାଲି ସେଇଟା ଆମର କ'ଣ ନା ଆମର ଯୋଉ ଟାଇମ୍ ଇଣ୍ଟର ଆମର ପଇସା ଅଛି ପଇସା ଅଛି ଓକେ ପଇସା ଅଛି ବଟ୍ ସେ ଯୋଉ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ୍ ପାଇଁ ପଇସା ମିଳୁନି ସେଥିପାଇଁ ସେ ଯୋଉ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ୍କୁ ମାନେ ମିନିମାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ବା ସେ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ୍କୁ ମେକଅପ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମର ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ହେଇଥାଏ ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଥ୍ରୋରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଆର୍ବିଆଇ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କିମ୍ବା ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ସେ ଲୋନ୍ ବା ଓଭର୍ ଡ୍ରାଫ୍ଟ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରେ ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ସେ ଯୋଉ ଟେମ୍ପୋରାରୀ ପିରିୟଡ୍ ପାଇଁ ଯୋଉ ମିସ୍ମ୍ୟାଚ୍ ହେଇଥାଏ ସେ ମିସ୍ମ୍ୟାଚ୍କୁ ସେ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରିପାରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଓକେ ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ତ ଯଦି ମୋତେ ପଚାରିବ ଯେ ୱେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ମିନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସେସ୍ର ତାର ଭ୍ୟାଲିଡିଟି କେତେ ତାର ଡ୍ୟୁରେସନ୍ କେତେ ତାର ଡ୍ୟୁରେସନ୍ ହେଲା 10-14 କନ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ୍ ଡେଜ୍ ଫର୍ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କେତେ 10 ଡେଜ୍ ବଟ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପାଇଁ 14 କନ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ୍ ୱାର୍କିଂ ଡେଜ୍ ମନେ ରଖିବ ସୋ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ର ଯଦି ସେଇ ଯୋଉ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ସପୋଜ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ପଇସା ନେଉଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ଆର୍ବିଆଇ ଠୁ ପଇସା ନେଉଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ
ସେତେବେଳେ ତାର ଭ୍ୟାଲିଡିଟି କେତେ ରହୁଛି 10 ଡେଜ୍, 10 ଡେଜ୍ ଭିତରେ ତାକୁ ପଇସା ଦେବା ପାଇଁ ପଡିବ RBI କୁ। ଯଦି ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ନେଉଛି ତାହେଲେ 14 ଡେଜ୍, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 14 ଡେଜ୍ ଭିତରେ ସେ ପେମେଣ୍ଟ କରିବ, ମାନେ ରିଟର୍ନ କରିଦେବ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ କନସେପ୍ଟ ହେଲା ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ। ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍, କମର୍ସିଆଲ ପେପର, କମର୍ସିଆଲ ବିଲ୍, ଓକେ। ତ ଏଇ ତିନିଟା ସିମିଲାର, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଡିଫରେନ୍ସିଏଟ୍ କରିକି ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଜିନିଷ ହେଲା, ତମେ ବାରମ୍ବାର ଯୋଉ ଜିନିଷ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରୁଥିଲେ ଉପରେ, ଯୋଉ ତିନିଟା ଯୋଉ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କଲେ କ'ଣ କ'ଣ କିଏ କହିପାରିବ ଜଲ୍ଦି? ଆମେ କୋଉ କୋଉ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ଡିସ୍କସ୍ କଲେ ଏବେ ରିସେଣ୍ଟଲି ତିନିଟା? ट्रेजरी बिल, कैश मैनेजमेंट बिल, एंड मींस एडवांस एजेंट मींस एडवांस। ट्रेजरी बिल, कैश मैनेजमेंट बिल, आउ एजेंट मींस एडवांस। तो बेसिकली सही तीनटा इंस्ट्रूमेंट हमरो सेटा पूरा प्योरली गवर्नमेंट रो, बेसिकली आरबीआई सेटा इशू करे ना नहीं, बट ए जो तीनटा रहूची सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, कमर्शियल पेपर आउ कमर्शियल बिल, ଦିଜ୍ ଆର୍ ଦ ସିମିଲାର ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ, ସିମିଲାର ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ, ବଟ୍ ତାଙ୍କର ଫିଚର ଟିକେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଅଛି, ବା ତାଙ୍କର ଯିଏ ଇସ୍ୟୁ କରେ ସେଇ ଜିନିଷକୁ ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ କିଏ ଇସ୍ୟୁ କରେ ସେଇଟା, ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ଟାକୁ କିଏ ଇସ୍ୟୁ କରେ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମନେ ରଖିବ, ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ ଇଜ୍ ଇସ୍ୟୁଡ୍ ବାଇ ସ୍କେଡ୍ୟୁଲ୍ କମର୍ସିଆଲ ବ୍ୟାଙ୍କ, ସ୍କେଡ୍ୟୁଲ୍ କମର୍ସିଆଲ ବ୍ୟାଙ୍କ ପ୍ଲସ୍ ସିଲେକ୍ଟେଡ୍ ସିଲେକ୍ଟେଡ୍ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ଇନ୍ଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍, ଯୋଉଟା କି ଯାହାକୁ RBI ପରମିଟ୍ କରିଥାଏ ଟୁ ରେଜ୍ ସର୍ଟ ଟର୍ମ ଫଣ୍ଡ। ଓକେ, ତ ବେସିକାଲି ଏଇଟା କାହାର ଦରକାର ହୁଏ ନା, ଆମର ଯୋଉ ବ୍ୟାଙ୍କ, ବ୍ୟାଙ୍କ ଯେହେତୁ ଇସ୍ୟୁ କରେ, ବ୍ୟାଙ୍କ ଦେଖ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍ ଇସ୍ୟୁ କରୁଛି ବା ଆମର ଯୋଉ କ୍ୟାଶ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ ଯେତେବେଳେ ଇସ୍ୟୁ କରୁଛି RBI, କ'ଣ ଦରକାର ହଉଛି ତାକୁ? ପଇସା ଦରକାର ହଉଛି। ସେମିତି ବ୍ୟାଙ୍କ ଯେତେବେଳେ ଏଇଟାକୁ ଇସ୍ୟୁ କରୁଛି, ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ପଇସା ଦରକାର ହଉଛି ନା ନାହିଁ? ତ ବ୍ୟାଙ୍କ ତମେ ପଚାରିପାରିବ ଯେ କ୍ୟାଶ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ଦରକାର ହୁଏ ବା କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟାଙ୍କ ୟୁଜ୍ କରେ ଏହାକୁ? ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ ଇଜ୍ ୟୁଜ୍ ବାଇ ବ୍ୟାଙ୍କ ଟୁ ମିଟ୍ ଇଟ୍ସ ଓନ୍ ସର୍ଟ ଟର୍ମ ଫଣ୍ଡ ରିକ୍ୱାୟାରମେଣ୍ଟ, ଓନ୍ ସର୍ଟ ଟର୍ମ ଫଣ୍ଡ ରିକ୍ୱାୟାରମେଣ୍ଟ। ଓକେ, ତ ଏଥିରେ ତାର ଯୋଉ ଟେକ୍ନିକାଲ ଜିନିଷ କ'ଣ ନା, ମିନିମମ୍ ଆମାଉଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ ସୁଡ୍ ବି 1 ଲାଖ, ମିନିମମ୍ 1 ଲାଖ, 1 ଲାଖ, 2 ଲାଖ, ଏମିତିକି ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ରହିବ। ଓକେ, 1 ଲାଖର ମଲ୍ଟିପୁଲ୍। ତ ଆଉ ମେଚ୍ୟୁରିଟି ପିରିୟଡ୍ ବା ଟର୍ମ କେତେ? 7 ଡେଜ୍ରୁ 1 ଇୟର୍, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 1 ଇୟର୍, ମିନିମମ୍ 7 ଡେଜ୍। ଆଉ ଆମେ ଯେମିତି ଦେଖିଥିଲେ ଟ୍ରେଜେରୀ ବିଲ୍, ସେମିତି ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ରେ ବି ଆମର କ'ଣ ହୁଏ ନା, ଇସ୍ୟୁଡ୍ ଏଟ୍ ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ଅନ୍ ସେଲ୍ଫ ଭ୍ୟାଲୁ, ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ହେଇକି ସେ ଇସ୍ୟୁ ହୁଏ। ସେ ଯେମିତି ମୁଁ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଦେଇଥିଲି 95-100, ଯେତେବେଳେ ପଇସା ମେଚ୍ୟୁରିଟି ହେଇକି ପାଇବ ସେତେବେଳକୁ 100, ବଟ୍ କିଣିବା ବେଳକୁ 95 ରୁପିଜ୍। ତାହେଲେ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ କିଏ ଇସ୍ୟୁ କରିପାରିବନି? କୋଅପରେଟିଭ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ଇସ୍ୟୁ କରିପାରିବନି, କୋଅପରେଟିଭ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ଇସ୍ୟୁ କରିପାରିବନି। ବ୍ୟାଙ୍କ କ୍ୟାନଟ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ ଲୋନ୍ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟ ଦ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍। ବ୍ୟାଙ୍କ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍, ସପୋଜ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍, ମୁଁ ଯେ ବାରମ୍ବାର କହୁଛି ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ଦରକାର ହେଉଛି? ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ପଇସା ଦରକାର ହେଉଛି, ବ୍ୟାଙ୍କ ଯେତେବେଳେ ପଇସା ଦରକାର ହେଉଛି ସେ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ ଇସ୍ୟୁ କରୁଛି। ସେ ଯାହାକୁ ଇସ୍ୟୁ କରୁଛି ସେ ପଇସା ଦେଉଛି ବ୍ୟାଙ୍କକୁ ନା ନାହିଁ? ତ ସପୋଜ୍ ସେ ପଇସା ଦେଉଛି, ବଟ୍ ତା ମାନେ ନୁହଁ ଯେ, ସପୋଜ୍ ତମେ ଫିକ୍ସ ଡିପୋଜିଟ୍ କରୁଛ ବ୍ୟାଙ୍କରେ, ଫିକ୍ସ ଡିପୋଜିଟ୍ କଲେ ଦେଖିବ ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କରେ ଯଦି ଫିକ୍ସ ଡିପୋଜିଟ୍ କରୁଥିବ ସେ ଫିକ୍ସ ଡିପୋଜିଟ୍ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ ତମେ ଲୋନ୍ ନେଇପାରିବ, ବଟ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ ଲୋନ୍ ନେଇପାରିବ ନାହିଁ। ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍ କ୍ଲିୟର ହେଇଗଲା। ତାହେଲେ ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା କମର୍ସିଆଲ ପେପର। କମର୍ସିଆଲ ପେପର କ'ଣ ହୁଏ ନା, କମର୍ସିଆଲ ପେପର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିପୋଜିଟ୍, ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ କ୍ୟାଶ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ବିଲ୍ ଯୋଉ ଥିଲା ସେଇଟା 2010 ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହେଇଥିଲା, ସେମିତି କମର୍ସିଆଲ ପେପର ଯୋଉ ଅଛି ସେଇଟା 1990ରେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହେଇଥିଲା। ତାହେଲେ କିଏ ଇସ୍ୟୁ କରେ? କମ୍ପାନୀ ଇସ୍ୟୁ କରିପାରିବ, କମର୍ସିଆଲ ଯେହେତୁ ସେ କମ୍ପାନୀ। ପ୍ରାଇମେରୀ ଡିଲର ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ, ପ୍ରାଇମେରୀ ଡିଲର ପ୍ରିଭିୟସ୍ କ୍ଲାସ୍ରେ
ट्रेजरी बिल को जी किणा बिका करे मैनेज करे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एमाने सब कौन करी परिवे ना सेट कमर्शियल पेपर इश्यू करी परिवे कमर्शियल पेपर कौन पे इश्यू करिवे से माने सेमती बैंक जेमती सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट इश्यू करची हमर कंपनी माने भी से माने कमर्शियल पेपर इश्यू करिवे कौन पे दरकार होची तांकर ना शॉर्ट टर्म फंड रिक्वायरमेंट सबुतरे हमर शॉर्ट टर्म फंड रिक्वायरमेंट पई हमे एटा यूज करचे ओके शॉर्ट टर्म फंड रिक्वायरमेंट ताले एथि हमें देखिबा मैच्योरिटी केते मैच्योरिटी मिनिमम 7 डेज मैक्सिमम 1 ईयर सेम जिनस अछि मैच्योरिटी सेम रहउछि बट मल्टीपल जो अछि जेतेबेले सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट केते तार डिनोमिनेशन रहउछि 1 लाख रहउछि 1 लाख एंड मल्टीपल ऑफ 1 लाख बट कमर्शियल पेपर रे 5 लाख 5 लाख एंड इट्स मल्टीपल देयर ऑफ सो ओनली फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन विथ गुड क्रेडिट रेटिंग आर अलाउड टू इश्यू कमर्शियल पेपर टू प्रोटेक्ट द इन्वेस्टर फ्रॉम फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड कंपनी एबे जान लो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आउ कमर्शियल पेपर ताले मते को सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आउ कमर्शियल पेपर भितरे दीटा डिफरेंस को के कहि परबो जल्दी सर फर्स्ट वन इज सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट कैन इश्यूड बाय शेड्यूल कमर्शियल बैंक एंड कमर्शियल पेपर विल कैन बी इश्यू बाय कंपनी प्राइमरी डीलर एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड द मिनिमम अमाउंट शुड बी इन्वेस्टेड इन सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट विल बी 1 लाख एंड इट्स मल्टीपल एंड कमर्शियल पेपर इट विल बी 5 लाख एंड इट्स मल्टीपल ओके वेरी गुड तो सिमिलैरिटी कौन सिमिलैरिटी इट्स ड्यूरेशन टू रेज द शॉर्ट टर्म फंड एंड द वैलिडिटी शॉर्ट टर्म मिनिमम तार जो टर्म डा सेम ओके तो एबे बुझिलो तो एबे हमें देखिबा आउट इंस्ट्रूमेंट देखिबा कमर्शियल बिल बेसिकली इट इज ए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इट इज ए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ताको हमें ट्रेड बिल बोल भी कहते तो ट्रेड बिल को केते बेले हमें कमर्शियल बिल कहि परिबा ना जेते बेले कमर्शियल बैंक एक्सेप्ट करिवो जे ट्रेड बिल ता जेते बेले कमर्शियल बैंक एक्सेप्ट करिवो सेते बेले को हमें कमर्शियल बिल कहिबा तो तार जो टर्म रही छि तार टर्म वैलिडिटी केते रही छि 90 डेज सेमती बेसिकली एडा कोन पे यूज हुए ओके तो बेसिकली कोन पे यूज हुए ना सपोज मु कोन करछि ना मु काली जेमती एग्जांपल दउतली मु जेते बेले एक्सपोर्ट करूछि एक्सपोर्ट कला माने से जो पैसा डा मते बहुत लेट रे आसीबो ना नहीं तो मु जेते बेले 48 टंका रो पैसा मु एक्सपोर्ट करीची 48 टंका से वैल्यू हबो तो से जेते बेले पैसा पाई से गुड डिलीवरी करी की से पैसा दबो तो पैसा देला बळकु से केते मते बहुत लेट लागिवो किंतु मते पैसा एते टाइम मु वेट करी परबी नी मते पैसा दरकार तेनु मु कोन करबी ना मोर जो बैंक आ यार बैंक सहित हमर कोन हबो तांकर कांटेक्ट थिवो तो मते कोन करिवो ना ये एई बैंक कोन करिवो ना ऑन बिहाफ ऑफ हिम एडा वाई एडा एम एडा मु ओके तो वाई वाई बिहाफ रे ए बैंक कोन करिवो गारंटी प्रोवाइड करिवो गारंटी प्रोवाइड करले से काहा को कम्युनिकेट करिवो या को कम्युनिकेट करिवो ए जो स्टेट बैंक को करिवो तो स्टेट बैंक मते कोन करिवो ना से मते जो कोटिए टंगा पैसा पाइबार थिवो से कोटिए टंगा पैसा मते दबो किंतु कोटिए टंगा पैसा दबो नि केते दबो ना 99,50,000 दबो तो डिस्काउंट रे से दबो कोन पई ना मु जदी वेट करबी वेट कला परे जदी सेमती रहिबो ताले मते कोटे टका मिलबो किंतु मते जदी एबे दरकार ताले मते 99,50,000 मिलबो आ बैंक से जो 50,000 ताले क्वाडे जिवो ना ए सो बैंक मानकर कमिशनिंग रे लागिबो ओके सो ए ए जो बेसिकली एटा केमती हबो ना जेतो बैंक ता एक्सेप्ट करबो कौन टा एक्सेप्ट करिवो ना ट्रेड बिल टा जेतेबेले ट्रेड बिल टा मु इशू करबी तो ट्रेड बिल टा जेतेबेले बैंक एक्सेप्ट करिवो सेटा हमर कमर्शियल बिल रे कन्वर्ट हेगलो ओके तो एटा टिके यूनिक बा अलगा काम कहि परिबा कमर्शियल बिल तो बेसिकली आमे कहि परिबा इट इज नॉट पॉपुलर इन इंडिया
basically use hue ni amar India re. It is not popular in India. Okay, तो हमें फास्ट देखिले हमें कौन देखिले फास्ट देखिले हमें ट्रेजरी बिल कैश मैनेजमेंट बिल बिल देखिले तापरे वेज एंड मींस एडवांस देखिले तापरे सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट कमर्शियल पेपर आउ कैश मैनेजमेंट बिल तापरे एबे हमें देखिबा कैपिटल मार्केट पुनी आउथरे पछकु जाउची कैपिटल मार्केट रे मु को को जिंस ओडा पढेबी कहिथिल तुमको आउथरे देखौची ओके कैपिटल मार्केट रे हमें फर्स्ट डिस्कस करिबा प्राइमरी मार्केट सेकेंडरी मार्केट तापरे तारो इंस्ट्रूमेंट गुडा को डिस्कस करिबा तो आमे जेमती डिस्कस करथले मनी मार्केट बेसिकली एसोसिएटेड विथ शॉर्ट टर्म बा गोटे वर्ष मैक्सिमम तारो बट कैपिटल मार्केट इज ए ब्रॉडर कांसेप्ट ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट जे आमे देखिबा आमर कौन हुए ना आमे जो पैसा गुडा सपोज आमे जे तोरा ट्रेडिंग करूचे ट्रेडिंग कले आमे जो आमो से जो ट्रेडिंग करूच करिया पे कौन दरकार पैसा दरकार होची तो से जो पैसा डा आमर कोठी आसुची आमे जे तोरा सैलरी पाउचे पैसा किछ सेविंग करूचे तो से जो सेविंग गुडा किबा आमर जो पैसा जदि बेसी अछि आने सैलरी न पाई कि भी आमर बहुत जदि पैसा अछि आमे कौन करिबा ना सेविंग और कैपिटल जेतबेला आमे इन्वेस्ट करिबा ओटे पर्टिकुलर कंपनी रे चैनलाइज करिबा तो सही सही केस रे हमरो कैपिटल मार्केट सहित हमें एसोसिएट होगा कैपिटल मार्केट रो नॉलेज थिबा कैपिटल मार्केट को नेकी हम पखरे नॉलेज थिबा दरकार ना नहीं सो सेति पई बेसिकली कोन हुए ना एथिरे कैपिटल मार्केट रे दीटा टाइप रो पार्टी इन्वॉल्व तांती कोन कोन ना गोटे लोक पखरे पैसा थाए आ गोटे लोक पखरे पैसा न थाए ओके तो पैसा थाए माने कौन पैसा थाए माने ये सरप्लस अमाउंट थाए जेती दरकार ताटू बेसी थाए तो से जो जेती दरकार ताटू बेसी जो जेहेतु अछि से पैसा डा कोन करिवो लिटरली जदी बैंक रे रहिवो 2% इंटरेस्ट पाइवो रखी कोन करिवो ता बदल से कोन करिवो इन्वेस्टमेंट करिया पे चाहिवो तो किछि कंपनी माने थांती बा लोक माने थांती बेसिकली कंपनी को असर आमे कोन कहूचे ना कंपनी मानन को पैसा दरकार हुए कोन पई ना तांकर जो कोर फंक्शन करिया पे सपोज के उडे मैन्युफैक्चरिंग करछि सपोज के सर्विस प्रोवाइड करछि तो सही जो जिनस गुडा को करिया पे डेली मेन डेली कौन दरकार ना मनी दरकार ना नहीं सो मनी जेतु दरकार होची तो ए माने कौन कहू डेफिसिट डेफिसिट ही की अछंती तो ए मानन को पैसा दरकार आ ए मानन को इन्वेस्टमेंट दरकार तो ए टाइप रो जिनस जतले क्रिएट होची हमर कौन होची ना कैपिटल मार्केट कांसेप्ट आसुची तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट केस रे हमें कौन कहू छे ना जतबेला हमें लॉन्ग टर्म कथा कहू छे बा कैपिटल मार्केट रे कौन इंस्ट्रूमेंट डील होची जदी हमें कहिबा ट्रेजरी बिल डील होची की कैश मैनेजमेंट डील होची की होनी कौन होची ना डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मन रखियो सो डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी इज ए इंस्ट्रूमेंट ऑफ कैपिटल मार्केट इंस्ट्रूमेंट ऑफ कैपिटल मार्केट तो कैपिटल मार्केट रे कौन हुए बॉन्ड डिवेंचर शेयर ए सब जिनस डील करा जाए तो बेसिकली हमें जो देखिबा कैपिटल मार्केट रे जो इन्वेस्टमेंट हुए मोर देन 1 ईयर जनरली मोर देन 1 ईयर ओके तो बेसिकली हमर कौन पे दरकार हुए ना जेतु बेसिकली उडा कौन सेविंग पैसा उडा हमर पैसा बेसी अछि तो सेटा हमें कौन करचे ऑब्वियसली हमें किछि दरकार होनी सेति पे हमें इन्वेस्टमेंट करचे तो हमर पर्पज केते ना लॉन्ग टर्म पर्पज रे हमें इन्वेस्टमेंट करचे तो सेति पे हमें ताऊ कहिबा कौन लॉन्ग टर्म इंस्ट्रूमेंट तो कैपिटल मार्केट रो क्लासिफिकेशन हमें देखिबा कैपिटल मार्केट को जदि हमें क्लासिफाई करिबा ओडेला प्राइमरी मार्केट आ ओडेला सेकेंडरी मार्केट तो प्राइमरी मार्केट रे कोन हुए फ्रेश कैपिटल रेज करा जाय बा फ्रेश फंड रेज करा जाय सपोज ओडे नुआ कंपनी जतले एस्टेब्लिशमेंट होउची तारो शेयर वैल्यू तो किछ नथिबो से नुआ एस्टेब्लिशमेंट हबो नुआ तारो पेड अप कैपिटल रहइबो तो से जतले तारो शेयर गुडा को बिक्री करिया पे चाहिबो बा इनिशियली से तोले ऑफर करिया पई चाहिबो से कोन करिवो ना प्राइमरी मार्केट को इशू करिवो तो सेति पई प्राइमरी मार्केट को कोन कह जाय न्यू इशू मार्केट कह जाय न्यू इशू मार्केट सेकेंडरी मार्केट कोन ना जो शेयर उडा इशू कर दिया जायथिबो सेडा कोन शेयर उडा इशू कर दला माने सपोज कंपनी उडा आसला जे मु से कहिवो जे मोर शेयर उडा एति टोन रे बिक्री करिवे नुआ
त बहुत सारा इन्वेस्टर किनिबे किनी कि समान जेते बळे पुणी आउतरे आउ जों को बिक्री करिवे कथा चिंता करिवे सेते बळे समान कोन करिवे प्राइमरी मार्केट रे सेटा हि परिबोनी कोठी हेबो सेकेंडरी मार्केट रे हेबो त प्राइमरी मार्केट सेकेंडरी मार्केट कांसेप्ट बुझी पारलो त प्राइमरी मार्केट रे हमरो कोन हुए ना बेसिकली जो जो इंस्ट्रूमेंट सब यूज हुए कोन कोन इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग ए सब कांसेप्ट उडा को यूज हुए ए सब कांसेप्ट रे हमरो कैपिटल बा फंड रेज करा जाए तो जेते बेले शेयर गुडा बिक्री करंती शेयर गुडा जेते बेले कंपनी बिक्री करंती ऑब्वियसली कोन आसे पैसा आसे ना नहीं पैसा कहां पाकू आसे से कंपनी मानु को पैसा आसे तो सेई अनुसार तांकर जो परफॉर्मेंस हुए से परफॉर्मेंस को बेस करिकी तांकर ग्रोथ धीरे धीरे हुए बट तांकर शेयर जेते बेले पर बिक्री हुए फर्दर जेते बेले बिक्री हुए सेटा कोठी हुए सेकेंडरी मार्केट रे बिक्री बिक्री हुए तो सेकेंडरी मार्केट रे बिक्री हेबा पई कोन दरकार ना ओटे ट्रेडिंग अकाउंट थिबा दरकार ओके ताकु हमें कोन कहंती डिमार्ट अकाउंट से डिमार्ट अकाउंट रे जणा पडिवो जे तमरो शेयर को को जगह रे अछि तमे बैंक अकाउंट जेमति खोलचो डिमार्ट अकाउंट भी सेमति खोलिया पई पडिवो जदी ट्रेडिंग करिवो कोठी कैपिटल मार्केट रे ट्रेडिंग करिवो जदी तो बेसिकली डिमार्ट अकाउंट जदी हमें देखुचे बैंक अकाउंट हमें कोठी खोलचे बैंक रे जई खोलुचे ताले डिमार्ट अकाउंट ताले कोठी खोला जीवो ना सेमती बैंक टाइप रे इंस्टीट्यूशन माने अछंती जेमती हमें कहि परबा सीडीएसएल एनडीएसएल ए सब जिंस से माने बैंक वाले से माने काम करंती तो सीडीएसएल कोन सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड एनएसडीएल कोन नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिट लिमिटेड ओके सो सेकेंडरी मार्केट आर वेरी इंपोर्टेंट सेकेंडरी मार्केट आर वेरी इंपोर्टेंट आउ ताकु रेगुलेट किए करे से भी रेगुलेट करे ओके तो बेसिकली हमरो कोन हुए ना इट इज द प्लेस वेयर कांस्टेंट बाइंग एंड सेलिंग ऑफ द सिक्योरिटी टेक्स प्लेस किना बिका सब जिंस हमरो कोठी हुए सेकेंडरी मार्केट रे हुए ताले तुमको जदि पचारीबे बा एग्जाम रे आसीबो कोन ना प्राइमरी मार्केट आउ सेकेंडरी मार्केट भितरे डिफरेंस कोन ताले तीन चारटा पॉइंट तुम जानिथिबा दरकार तो बेसिकली नुवा सिक्योरिटी बा नुवा कंपनी मानकर सिक्योरिटी सॉल्व हुए नुवा कंपनी मानकर सिक्योरिटी जेते बेले सॉल्व हुए सेते बेले को प्राइमरी मार्केट रे हुए बट एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी जो थिबो एग्जिस्टिंग शेयर गुडा जेते बेले ट्रेडिंग करा जिवो सेटा को सेकेंडरी मार्केट रे करा जिवो तापरे एठी हमर कोन हुए ना प्राइमरी मार्केट रे ओनली बाइंग हुए ओनली किणा हुए बट बिक्री कोठी होबो सेकेंडरी मार्केट रे बिक्री हुए बट सेकेंडरी मार्केट रे बोथ बाय एंड सेल सिक्योरिटी मानकर परचेज आउ सेल दीटा जको हुए तर प्राइमरी मार्केट रो जो इंस्ट्रूमेंट मानकर पैसाटा सपोज शेयर गोटे शेयर दीटा शेयर से शेयर मानकर पैसाटा के डिसाइड करे मैनेजमेंट मैनेजमेंट तांकर कंपनी रो मैनेजमेंट डिसाइड करे विथ सेबी रो कंप्लायंस को नेकी समाने डिसाइड करंती बट सेकेंडरी मार्केट रे हमरो के डिसाइड करे ना डिमांड आउ सप्लाई डिसाइड करे सेति पे एक्सचेंज रे हमरो ट्रेड हुए ओके तापरे देयर इज नो फिक्स ज्योग्राफिकल लोकेशन फॉर न्यू इशू मार्केट प्राइमरी मार्केट पे इस न्यू इशू मार्केट पे कोनोसी स्पेसिफिक लोकेशन दरकार नाही बट सेकेंडरी मार्केट हमरो कोठी थाए स्टॉक एक्सचेंज रे थाए स्टॉक एक्सचेंज जो हमें कहू एनएससी एनएससी कोठी अछि मुंबई रे अछि ताहले प्राइमरी मार्केट रे किए किए डील करंती सेकेंडरी मार्केट रे किए किए डील करंती एमती क्वेश्चन आसीबो क्वेश्चन पडिबो जे व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए पार्टिसिपेंट ऑफ सेकेंडरी मार्केट ऑप्शन थिबो कोन ब्रोकर पोर्टफोलियो मैनेजर डिवेंचर अंडररराइटर ई सब ऑप्शन थिबो ताले तमे जानिथिबो जदि तमे आंसर करि परिबो तो मन रखिबो प्राइमरी मार्केट रे प्लेयर माने किए बा पार्टिसिपेंट्स माने किए मर्चेंट बैंक अंडररराइटर डिवेंचर ट्रस्टी पोर्टफोलियो मैनेजर एटसेट्रा सेकेंडरी मार्केट रे किए ब्रोकर जबर्स एउडा ब्रोकर आउ जबर्स तो एबे हमें देखिबा कैपिटल मार्केट रो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कौन कौन
फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट हमें जानिबा दरकार व्हाट इज शेयर तापरे डिवेंचर व्हाट इज बॉन्ड व्हाट इज म्यूचुअल फंड व्हाट इज डेरिवेटिव शेयर माने बेसिकली कौन ना गोटे कंपनी रो कैपिटल गोटे कंपनी रो कैपिटल माने जति की असेट ओके सो कैपिटल जेतरो डिवाइड हो जाउची डिफरेंट शेयर रे ताको हमें शेयर कहूचे बट ईच शेयर फॉर्म्स ए यूनिट ऑफ ओनरशिप ऑफ ए कंपनी तो जेतरे शेयर सेतरे डिवाइड हेइतबो सेई शेयर को नेकी कोन हुए सेई शेयर उडा बिक्री हुए तो शेयर सपोज मु कहिबी मु 3टा शेयर किनिछि तमे कहिबो मु 5टा शेयर किनिछि तो जति की शेयर जे किनिथिबो सेई अनुसार से ओनरशिप तार बेसी तो शेयर जेते बेला हमें कहूचे शेयर बेसिकली दीटा टाइप रो गोटे ला इक्विटी शेयर आ गोटे ला प्रिफरेंस शेयर इक्विटी शेयर और ला प्रिफरेंस शेयर व्हाट इज इक्विटी शेयर इक्विटी शेयर कौन करे ना जेते बड़े कंपनी परफॉर्म करे कंपनी परफॉर्म करी की से प्रॉफिट आने प्रॉफिट आनला परे इक्विटी शेयर माने को से माने कौन हुए इक्विटी शेयर मान को से माने से जो प्रॉफिट तांकर हुए से प्रॉफिट टाकु से माने बिक्री माने डिवाइड करंती इक्विटी शेयर मान को भितरे तो सेति पई इक्विटी शेयर आर रियल ओनर इक्विटी शेयर आर रियल ओनर ऑफ द कंपनी बट प्रेफरेंस शेयर माने कौन पांती ना ओनली डिवाइडेंड पांती कौन डिवाइडेंड कौन ना प्रॉफिट हेले जाई कि से माने डिवाइडेंड पाइबे जदी लॉस हला से माने पाइबे नाही ओके तो बट इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर रे हमरो कौन ना इक्विटी शेयर रे बेसिकली से माने रियल ओनर आ प्रेफरेंस शेयर रे खाली से माने डिवाइडेंड पांती जोटा कि तांको वोटिंग राइट दिया जाय ने आउट जिंस कौन ना इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर रे बेसिक डिफरेंस कौन ना सपोज प्रेफरेंस शेयर सपोज मु प्रेफरेंस शेयर किनी छी गोटे कंपनी रे ताले प्रेफरेंस शेयर से थरी मेंशन थिबो जे मु 5% इंटरेस्ट पाइबी 100 टका मु जे देथिबी 105 टका पाइबी कंपनी लॉस करू जा करू से 5 टका पाइबो ओके तो 105 टका पाइबो बट यदि इक्विटी शेयर हेतबो यदि कंपनी लॉस हे गला कंपनी यदि लॉस हे गला ताले से पाइबो नै ओके पैसा पाइबो नै से कोन ला जे जेतु ओनर से तो लॉस करिवो तो से पैसा पाइबो नै बट प्रॉफिट हेले से पाइबो बट डिसीजन मेकिंग रे के मेजर रोल प्ले करंती ना इक्विटी शेयर होल्डर माने मेजर रोल प्ले करंती कोन पई ना दोज आर द रियल ओनर इन द सेंस दे कैन हैव राइट टू वोट जदी किछ डिसीजन मेकिंग हबो से माने वोटिंग करि परिवे ओके वोटिंग नै कि तांकर कंसेंसस तनो वोटिंग जदी भलो होला माने गोटे गोटे सपोर्ट रे गला गोटे साइड रे हला ताले से जिंस हबो सो दैट इज अबाउट शेयर एंड इक्विटी एंड प्रेफरेंस शेयर एबे हम देखिबा डिवेंचर डिवेंचर आर डेब्ट इंस्ट्रूमेंट विथ ए फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इशूड बाय ए कंपनी एंड आर जनरली अनसिक्योर्ड तो कोडे कंपनी जेतेबेले से आमे कोन बॉन्ड कथा आमे आमे डिस्कस करिया बॉन्ड बेसिकली कोन गवर्नमेंट इशू करे डिवेंचर कोन के इशू करे प्राइवेट कंपनी माने इशू करंती सो डिवेंचर को बुझिया पई ट्राई करो डिवेंचर कोन ना कंपनी बेसिकली जेतेबेले इशू करे कौन पे इशू करे तार पैसा मीडियम लॉन्ग टर्म जो पैसा दरकार हुए सेति पे इशू करे तो दीज आर द डेब्ट इंस्ट्रूमेंट विथ फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट बॉन्ड रे हमरो देखो बॉन्ड रे डिस्काउंट हुए ओके बट एथरे हमरो फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट डेब्ट इंस्ट्रूमेंट माने कौन ना डेब्ट इंस्ट्रूमेंट माने सिंपली जेहेतु बॉन्ड मु इशू करबी मु जतबे इशू करी बॉन्ड सपोज मु कोन पे बॉन्ड इशू करबी मते पैसा दरकार तो से बॉन्ड को जे किनिबो से मते पैसा देबो तो सेति पई मु लायबल पैसा देबा पई मु लायबल सेति पई ताको डेब्ट इंस्ट्रूमेंट कह जाय ओके तो डिबेंचर आर द डेब्ट इंस्ट्रूमेंट विथ फिक्स कैपिटल फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट एति खाली मन रखो तापरे यदि बॉन्ड कथा हमें देखिबा बॉन्ड टा भी हमरो डेब्ट इंस्ट्रूमेंट जोथरे गवर्नमेंट माने बा गवर्नमेंट एजेंसी माने फंड बरो करंती यदि प्राइवेट कंपनी माने फंड बरो करिवे ताले ताको डिवेंचर को होला ओके
बॉन्ड डिफरेंट टाइप रो अछि बॉन्ड हला डिफरेंट टाइप रो ओटे हला जीरो कूपन बॉन्ड माने सेतिर इंटरेस्ट रेट किछि नथिबो आ ओटे हला इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड माने इन्फ्लेशन जदि बढिला ताले से अनुसार त एटा एडजस्टमेंट हबो सो इन्फ्लेशन को बेस करिकि हमर कोन होना माने इन्फ्लेशन इंडेक्स्ड बॉन्ड माने कोन इन्फ्लेशन ऊपर सेटा किछि अफेक्ट हबो नै सपोज इन्फ्लेशन 6% 7% हेगला ताले कोन होय आमे जेतो इन्फ्लेशन डिस्कस करथिले जे धार देई थाए ताकू लॉस होय से इंटरेस्ट जो पैसा जेतो रेट बढी जाय सेतो कोन प्रेजेंट वैल्यू कमी जाय तो सेति पई जे धार देई थाए ताकू लॉस होय बट ए जो इन्फ्लेशन इंडेक्स रे हमरो जे धार देई थवो ताकू लॉस होबो नि कोन पई ना इरेस्पेक्टिव ऑफ इन्फ्लेशन तार जो रिटर्न टा हमरो कांस्टेंट आसीबो ओके तो सेटा इन्फ्लेशन को इंडेक्स कराइ जाय तापर म्युनिसिपल बॉन्ड म्युनिसिपल बॉन्ड बेसिकली दीज आर द फिक्स इनकम इंस्ट्रूमेंट तो सेटा भी गोटे वन टाइप ऑफ डेट सिक्योरिटी बट ताकू के इशू करे ना लोकल बॉडीज माने इशू करंती म्युनिसिपैलिटीज पंचायत ए माने सब इशू करंती तापर म्युचुअल फंड कोन म्युचुअल फंड गोटे माने बेसिकली गोटे कोन म्युचुअल फंड रे कोन हुए ना बहुत सारा लोक से गोटे फंड रे से इन्वेस्टमेंट करथंती म्युचुअल फंड बेसिकली फाइनेंस एट तमे जदि लेखि परिबो फर्स्ट इन सला इट इज ए फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इट इज ए फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट व्हेयर मनी इज कलेक्टेड फ्रॉम मेनी इन्वेस्टर मेनी इन्वेस्टर को जेते बेले डका जीवो सेते बेले कोन करिवे ना बहुत सारा लोक इन्वेस्ट करिवे तो गोटे पूल ऑफ फंड क्रिएट हे जीवो से फंड जेते बेले क्रिएट हबो से फंड टा को के मैनेज करिवे ना प्रोफेशनल मैनेजर माने मैनेज करिवे से माने कोन करिवे ना से माने स्टॉक मार्केट रे इन्वेस्टमेंट करिवे इन्वेस्टमेंट करिकि से माने गोटे बढ़िया बढ़िया रिटर्न देबे कोन पई ना तांकर नॉलेज अछि को शेयर किनिबा को शेयर किनिबा नहीं एबे से सब जिंस को नॉलेज अछि ना नहीं तो सेई टा को नेकि हमरो ए जिंस आछि म्युचुअल फंड रे जदि हम देखियो म्युचुअल फंड को रेगुलेट आरबीआई भी करूची आउ सेबी भी करूची तो म्युचुअल फंड रे म्युचुअल फंड बहुत डिफरेंट टाइप रो अछि इक्विटी फंड अछि डेब्ट इन डेब्ट और फिक्स्ड इनकम फंड अछि हाइब्रिड अछि इंटरनेशनल फंड अछि इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम अछि ताको टिके टिके पढिबो जदि एबे पढिया दरकार नै काली पई काली एठु क्वेश्चन आसीबोनी बट तमे जतले एग्जाम परे पढिबो ताको टिके बेटर पढिया पिन ट्राई करिवो जदि बुझी पारिवोनी पचारिवो तापर लास्ट इंस्ट्रूमेंट हला हमर डेरिवेटिव सो डेरिवेटिव इज वेरी टफ टू अंडरस्टैंड कोन पई ना डेरिवेटिव को गोटे सिंपल वे रे मु बुझौ छी सपोज मु कहिबी तमे जते सपोज टूटू टूटू एठी अछि सो टूटू को मु कहिबी जे तू जते बेले तू जदि ओपीएससी क्लियर करिवु ताले तते मु लक्ष टका देबी ओके तो जदि तू करिवुनी तू मते लक्ष टका देबु एमति गोटे वन टाइप ऑफ कोन आसीबो स्पेकुलेशन आसीबो ओके तो स्पेकुलेशन जते बेले आसीबो स्पेकुलेशन जते बेले आसीबो काहा को नेकि एक्चुअली आसीबो तार रिजल्ट को नेकि आसीबो ओके तो तार परफॉर्मेंस को नेकि आसीबो तो तार परफॉर्मेंस को नेकि गोटे वैल्यू टा डिराइव हबो ओके सो तार परफॉर्मेंस को नेकि गोटे वैल्यू टा डिराइव हबो सेमति हला गोटे डेरिवेटिव रो कांसेप्ट तो डेरिवेटिव रे कोन हुए गोटे अंडरलाइंग आसेट गोटे अंडरलाइंग आसेट और सिक्योरिटी को नेकि आमे ताको स्पेकुलेट करंती सो अंडरलाइंग आसेट माने कोन से शेयर हे परिबो बॉन्ड हे परिबो इंडेक्स हे परिबो करेंसी हे परिबो कमोडिटी लाइक गोल्ड सिल्वर सुगर सा जहा भी हे परिबो तो एथरे हमरो कोन हबो ना एग्रीमेंट सपोज मु जस्ट ए एग्जांपल देली बट तमे जे देखिबो गोटे आमे देखिबा गोल्ड गोल्ड रो जदि पैसाटा बढुची ताले रिटर्न बेसी आसीबो जदि कमुचि रिटर्न कम आसीबो तो से जो गोल्ड ऊपर हमें डिपेंड करूचे बा गोल्ड को गोटे अंडरलाइंग सिक्योरिटी हिसाब रे रखुचे जोटा कि गोल्ड रो प्राइस ऊपर हमर अलगा जो जिनस गुडा हमें जत एक्सचेंज करूचे मनी ताकू जदि हमें डिपेंडेंट होइकि रहूचे ताकू हमें डेरिवेटिव कहूचे ओके सो डेरिवेटिव इज ए कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन टू और मोर पार्टीज बेस्ड अपॉन द एसेट और एसेट आउ डेरिवेटिव रो वैल्यूटा डिटरमाइन किए करे ना बेसिकली फ्लक्चुएशन को नेकी हमारा गोटे अंडरलाइंग एसेट को नेकी
ସେଟା ଡିସାଇଡ୍ ହୁଏ। ସେଥିପାଇଁ ସେଇ ଯେଉଁ ଆସେଟ୍ ଥିବ ସେ ଆସେଟ୍ର ଭାଲ୍ୟୁଟା କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ନଥାଏ। ତ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ମାର୍କେଟ୍କୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କିଏ କରେ? ସେବି ରେଗୁଲେଟ୍ କରେ। ବଟ୍ ଟିକେ ତମକୁ ମତେ ଲାଗୁଛି ଟିକେ କନଫ୍ୟୁଜ୍ ଲାଗୁଥିବ, ବଟ୍ ଟାଇପ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିଦେବା ଏବେ ସେତେବେଳକୁ ତମେ ଇଜି ଫିଲ୍ କରିବ। ତ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ର ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଅଛି। ଓକେ, ସୋ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ର ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଅଛି। ଗୋଟେ ହେଲା ଆମେ ଡେରିଭେଟିଭ୍। ସୋ ଡେରିଭେଟିଭ୍ରେ ଆମେ ଚାରିଟା ଅଛି। ତ ଗୋଟେ ହେଲା ଫରୱାର୍ଡ, ଗୋଟେ ହେଲା ଫ୍ୟୁଚର, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଅପସନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସ୍ୱାପ୍। ଫରୱାର୍ଡ, ଫ୍ୟୁଚର୍ସ, ଅପସନ୍, ସ୍ୱାପ୍। ଫରୱାର୍ଡ, ଫ୍ୟୁଚର, ଅପସନ୍, ସ୍ୱାପ୍। ସପୋଜ ମୁଁ କ'ଣ କଲି ନା, ମୁଁ ଗୋଟେ ଗାଁକୁ ଗଲି, ଗାଁରେ ଜଣେ ଚାଷୀକୁ ଭେଟିଲି। ସେ ଚାଷୀ ମୁଁ ଦେଖିଲି ଯେ ସେଥିରେ କ'ଣ କରୁଛି ନା, ମକା ଚାଷ କରୁଛି। ଓକେ, ମକା ଚାଷ କରୁଛି। ତ ମୁଁ କହିଲି କ'ଣ ଚାଷୀକୁ ଯେ ତୁ ମତେ କ'ଣ କରିବୁ ନା, ତୁ ଯେତେବେଳେ ମକା ହେଇଯିବ ସେତେବେଳକୁ ସେ ମକା ଗୁଡ଼ାର ପ୍ରାଇସ୍ ସବୁ ଯେତେଟା ମକା ଦେବୁ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ 10 ଟଙ୍କା ହେଇକି ମୁଁ ନେଇଯିବି। ଓକେ, 10 ଟଙ୍କା ନେଇକି, 10 ଟଙ୍କା ଦେଲେ ମୁଁ ନେଇଯିବି। ତ ସେଥିପାଇଁ ସେ ସେ ରାଜି ହେବ। ରାଜି ଯଦି ରାଜି କୋଉ ବେସିସ୍ରେ ହେବ ନା, ସିଏ ଯେତେବେଳେ ଭାବିବ ଯେ ସେତେବେଳେ ମେ ବି ମକାର ଡିମାଣ୍ଡ ଥିବ କି ନଥିବ ମୁଁ ଠିକ୍ କହିପାରିବିନି। ତ ଯଦି ଏବେ ଜଣେ ମାଗୁଛି 10 ଟଙ୍କାରେ, ସେ ଯଦି ଫିକ୍ସ କରିଦଉଛି ତାହେଲେ ମୋର କିଛି ଲସ୍ ନାହିଁ। ମେ ବି ସେତେବେଳେ ମକାର ପ୍ରାଇସ୍ 10 ଟଙ୍କାରୁ 8 ଟଙ୍କା ବି ହେଇଯାଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ସିଏ ଯେହେତୁ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ କରିଦଉଛି ତାହେଲେ ମତେ ସେ ପଇସାଟା ଅବଭିୟସ୍ଲି ମିଳିଯିବ, ଗୋଟେ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ପାଇଯିବ ସେ ଚାଷୀ ନା ନାହିଁ। ତ ସେଥିପାଇଁ ସେ କ'ଣ କରିବ ନା, ମୋ ସହିତ କ'ଣ କରିବ, ଫରୱାର୍ଡ ସାଇନ୍ କରିବ। ତ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ସାଇନ୍ କରିବ। ଡେରିଭେଟିଭ୍ ମାନେ ଫରୱାର୍ଡ ଯେଉଁ ମୁଁ କହୁଛି, ସେ ଫରୱାର୍ଡଟା ୱାନ୍ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଡେରିଭେଟିଭ୍। ତ ସେଇ କେସ୍ରେ କ'ଣ ହେବ ନା, ସେଇ ଟାଇମ୍ ଯେତେବେଳେ ଆସିବ ସେତେବେଳକୁ ଯେତିକି ଯାହା ଯେମିତି ଥିବ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ, ସେଇ ଅନୁସାରେ ଆମର ମୁଁ ମକା 10 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଦେଇକି ତାକୁ ଆଣି ପକେଇବି। ତ ମୋର ଲସ୍ ହଉ କି ଗେନ୍ ହଉ, ମତେ ଆଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ। ତ ଏଇଥିରେ କ'ଣ ହଉଛି ନା, ଗୋଟେ ଫ୍ୟୁଚରକୁ ନେଇକି ଆମେ ମକାର ଭାଲ୍ୟୁକୁ ନେଇକି ଆମେ କ'ଣ କରୁଛେ, ସ୍ପେକୁଲେଟ୍ କରୁଛେ। ତ ସେଇଟା ହେଲା ଫରୱାର୍ଡ। ଫରୱାର୍ଡ କେତେବେଳେ ଆମେ ତାକୁ କହୁଛେ ନା, ଫରୱାର୍ଡଟା ହେଲା ଅନରେଗୁଲେଟେଡ୍। ଆମେ କ'ଣ କରୁଛେ ନା, ଆମକୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ କେହି ନାହିଁ, ଆମେ ଇନଫର୍ମାଲି ଆମେ ତାକୁ ଡିସାଇଡ୍ କରିଦଉଛେ। ବଟ୍ ଫ୍ୟୁଚର ଯେତେବେଳେ ହଉଛି, ଫ୍ୟୁଚର ଯେତେବେଳେ କଥା କହୁଛେ ସେତେବେଳକୁ ସେଇଟା ଟ୍ରେଡ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ, ଆମର ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜରେ ସେଇଟା ହଉଛି। ତେଣୁ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ଫରୱାର୍ଡ ହେଲା ଇନଫର୍ମାଲ, ଫ୍ୟୁଚର ହେଲା ଫର୍ମାଲ। ଫରୱାର୍ଡ ହେଲା ଅନରେଗୁଲେଟେଡ୍, ଫ୍ୟୁଚର ହେଲା ରେଗୁଲେଟେଡ୍। କ'ଣ ପାଇଁ ନା, ଫରୱାର୍ଡକୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କିଏ କରୁଛି, ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ରେଗୁଲେଟ୍ କରୁଛି। ତ ଫରୱାର୍ଡରେ ସପୋଜ ଫରୱାର୍ଡରେ କ'ଣ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବ ନା, ମୁଁ ଯଦି କହିଦେଇଥିବି 10 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଦେବି, ତାପରେ ମେ ବି ମୁଁ ଦେଇନପାରେ, ମୁଁ ଠକିଦେବି। ତ ଓକେ, ତେଣୁ ସେମିତି କିଛି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଫ୍ୟୁଚର କେସ୍ରେ ସେମିତି ହେବ ନାହିଁ। କ'ଣ ପାଇଁ ନା, ସେଥିରେ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଥାଏ, ଷ୍ଟକ୍ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ ସେଥିରେ ଗୋଟେ ଇନଭଲ୍ଭ ହେଇକି ଥାଏ। ସୋ ସେଥିପାଇଁ ତାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ରେଗୁଲେଟେଡ୍ କୁହାଯାଏ। ତ ଫରୱାର୍ଡ ଫ୍ୟୁଚର କଥା ବୁଝିଲ। ତ ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ଅପସନ୍। ଅପସନ୍ ଗୋଟେ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ। ଅପସନ୍ କେସ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ, ଅପସନ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା, ସପୋଜ ଅପସନ୍ ଯଦି ହେଇଥିବ, ଆମେ ଯୋଉ ଯୋଉ ଆମେ ଯୋଉ ଚାଷୀ ସହିତ ମୁଁ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ କଲି, ଯଦି ସେଟା ଡେରିଭେଟ ଫରୱାର୍ଡ ନ ହେଇକି ଅପସନ୍ ହେଇଥାନ୍ତା, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେଇଥାନ୍ତା ନା, ସେଇ ଯୋଉ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ୍ ଆସିଥାନ୍ତା, ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ଆମର ହେଇଥାନ୍ତା, ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ 10 ଟଙ୍କା ଲେଖା ମୁଁ ନେବି ବୋଲି କହିଥାନ୍ତି। ବଟ୍ ଅପସନ୍ କେସ୍ରେ ମୋ ପାଖରେ ଗୋଟେ ଚାନ୍ସ ଥାନ୍ତା ଯେ ସେଇ ଟାଇମ୍ ଆସିଥାନ୍ତା, ସେତେବେଳକୁ ମୁଁ ମନା ବି କରିପାରିବି। ଓକେ, ସେତେବେଳକୁ ମୁଁ ସେତେବେଳେ ମୁଁ ମନା ବି କରିପାରିବି ଯେ 10 ଟଙ୍କାରେ ମୁଁ ଦେବିନି, ମୁଁ ନେବିନି। ତ ସେଇଟା ହେଲା ଅପସନ୍। ତ ଦୁଇଟା ଟାଇପ୍ର ଅପସନ୍ ଅଛି, ଗୋଟେ ହେଲା କଲ୍ ଅପସନ୍, ଗୋଟେ ହେଲା ପୁଟ୍ ଅପସନ୍। କଲ୍ ଅପସନ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା, କଲ୍ ଅପସନ୍ ବାୟର୍ସ ରାଇଟ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ କରେ, କିଣିବି କି ନାହିଁ। ମୁଁ ଯୋଉଟା ମୁଁ ମୋ କଥା କହୁଛି, ମୁଁ କିଣିବି କି ନାହିଁ ମକା 10 ଟଙ୍କାରେ, କିଣିବି ନାହିଁ, ସେଟା ମୋ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରେ। ବଟ୍ ପୁଟ୍ ଅପସନ୍ରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା, ରାଇଟ୍ ଟୁ ଦ ବାୟର୍ ଟୁ ସେଲ୍ ଦ ଅଣ୍ଡରଲାଇଂ ଆସେଟ୍। ତ ସେଇଟା ଓଲ୍ଟା, ମାନେ ସେଲ୍ କରିବି କି ନାହିଁ, ସେଇଟା ପୁଟ୍ ଅପସନ୍ରେ ଦେଖାଯାଏ। ତ ସିମ୍ପଲି ମନେ ରଖ, ଫରୱାର୍ଡ ହେଲା ଅନରେଗୁଲେଟେଡ୍, ଫ୍ୟୁଚର ହେଲା ରେଗୁଲେଟେଡ୍, ଆଉ ଅପସନ୍ଟା ହେଲା ନୋ ଅବ୍ଲିଗେସନ୍ ଅନ୍ ଦ ବାୟର୍ ଟୁ ପରଫର୍ମ ଦ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ। ଆମେ ଯୋଉ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ କରିଥିଲୁ ସେ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟକୁ ନେଇକି ମୁଁ ଅପସନ୍ ଯଦି ହେଇଥିବ ସେଇ କେସ୍ଟା, ତାହେଲେ ମୁଁ ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ନେବିନି, ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ନେବି। ଓକେ, ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପସନ୍। ତ ଅପସନ୍ କେସ୍ରେ ଦେୟାର ଇଜ୍
no obligation on buyer's side to perform the certain contract. Last swap. Swap would be derivative. Swap re bhi ame sei derivative kahiba, but basically swap re kon hue na interest amar jo interest rate risk, currency risk ei sab ku manage kara jae. So that risk ku ame eliminate kari pariba. Eti khali mon rakho. आउ बेसी पढ़ोनी सी जो फॉरवर्ड फ्यूचर ऑप्शन स्वाप स्वाप रे कौन हुए ना रिस्क को मैनेज करा जाए सेती खाली मन रखो तापरे तुम जत वीडियो फिडियो देखी कि डिस्कस करिवो आउ टिके तुम एनरिच हे परिवो बट जति कि मु जो जिंस ओडा कहली सेती कि मन रखो नले आउ टिके जदि मन रे पुरेबो ताले पूरा तुम मुंड आउ किछ काम करिवोनी जो माने आगरु जानिचो सुनिचो से माने मे भी तुमको भल लागिवो सुनिया पे बट जो माने नुवा नुवा छ प्राय मैक्सिमम नुआ पिला से तिमे मु आउट टिके भीतर को जाऊनी खाली जस्ट हेडिंग गुडा मु तुमको कह दउ छी ओके तो एमती है कि हमरो कैपिटल मार्केट जो डिस्कस करथले सेति कि हमें कंप्लीट करले बट चैप्टर सॉरी नहीं चैप्टर रे जो एडिशनल जिंस अछि ताकु तुमको पढिया पे पडिवो ओके ताकु तुमे निजे पढिवो यदि बुझि न परिवो ताले कहिवो तो कोन कोन सब अछि एक्सचेंज ट्रेड फंड भी हमर म्यूचुअल फंड टाइप रो तो से म्यूचुअल फंड टाइप रो बट सेतरे कोन डिफरेंस अछि ना बेसिकली सेतरे हमरो कोन हुए ना हमरो जो आमे जेमती डेरिवेटिव ऑफ फ्यूचर कथा जो कहू छे तो सेही टाइप रो एथरे हमरो कोन हुए ना गवर्नमेंट रो कंपनी माने कि से बेसिकली पीएसयू माने डील करनते तो म्यूचुअल फंड आ एक्सचेंज ट्रेड फंड भीतर डिफरेंस कोन आमे कहू छे कोन ना दीज आर द सेम लाइक म्यूचुअल फंड बट डिफरेंस कोन तो म्यूचुअल फंड रे हमर कोन हुए ना हमर परचेज हमर जो कोन थांदी मैनेजर माने थांदी कोन ना मैनेजर माने कोन पे थांदी ना मैनेज करिया पे जो जिंस ओडा को हमें इन्वेस्ट करूचे ताको बेटर मैनेज करि परिवे सेति पे कोन हुए ना किछि फी नियंती से माने बहुत फी नियंती बट एक्सचेंज ट्रेडेड फंड रे टिके कम थाए पैसा कम देबा पे पड़े आ एथरे कोन हुए ना जेतु स्टॉक एक्सचेंज रे हमर ट्रेडेड हुए सेति पे हमरो माने म्यूचुअल फंड रे टिके प्राइस बेसी थाए आ एक्सचेंज ट्रेडेड फंड रे कम थाए कोन पई ना इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट इज लेस इन केस ऑफ ईटीएफ एज कंपेयर्ड टू म्यूचुअल फंड आ ईटीएफ आर पैसिवली मैनेज्ड कोन पई कम थाए ना म्यूचुअल फंड रे हमरो डायरेक्टर माने तांकर जो मैनेजर माने डायरेक्टली इन्वॉल्व थांदी बट एक्सचेंज ट्रेडेड फंड रे पैसिवली मैनेज करा जाए ओके तापरे सॉवरेन वेल्थ फंड अछि ईएसजी फंड अछि और मनी मार्केट कैपिटल मार्केट डिफरेंस अच्छी स्टॉक एक्सचेंज अच्छी स्टॉक एक्सचेंज मु खाली जस्ट कह दउ छी देखो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आउ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज रे हमरो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज रो कोन तार सबटु ओल्ड कोटा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज विषय रे यदि मु कहबी सेटा 1875 रे आस्तला 1875 आउ एशिया रो सबटु ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज ला बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज सो तारो जो इंडेक्स तारो जो इंडेक्स अछि तको हमें कोन कहंती सेंसेक्स कहंती जोथरे टॉप 33 ब्लू चिप कंपनी मानकर इंडेक्स को सेथरे देखा जाए बट नेशनल स्टॉक एक्सचेंज 1992 रे आस्तला जोटे की लार्जेस्ट एक्सचेंज इन द कंट्री इन टर्म्स ऑफ ट्रेडिंग वॉल्यूम आउ तारो हेड क्वार्टर भी मुंबई रे अछि तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज रे सेमती हमें जेमती देखले जे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज रे जेमती 30 टा टॉप ब्लू चिप कंपनी अछंती बा बडो बडो कंपनी अछंती सेमती नेशनल स्टॉक एक्सचेंज रे 50 टा वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनी रहउछंती सो तांकर परफॉर्मेंस को नै कि जो इंडेक्स को हमें मेजर करंती से इंडेक्स को कोन कहंती निफ्टी कहंती निफ्टी 50 मन रखियो निफ्टी 50 माने कोन 50 टा वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज सहित अछंती बट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज रे कोन 30 ओके तो तारो जो इंडेक्स होला सेंसेक्स बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज रो सेंसेक्स बट नेशनल स्टॉक एक्सचेंज रो निफ्टी तापरे इंपोर्टेंट टर्म अछि स्टॉक मार्केट को नै कि सबटु इंपोर्टेंट हला कोन ना बुल मार्केट बियर मार्केट बुल मार्केट रे कोन हुए ना सिक्योरिटी प्राइस मानकर जदि राइज हुए शेयर मानकर प्राइस राइज हुए ताको हम बुल मार्केट कहथि बुल मार्केट रे कोन भलो इन्वेस्टमेंट मानकर जो माने इन्वेस्टमेंट करथन्थि से मानक पई भलो बट बियर मार्केट रे कौन हुए ना स्टॉक मानकर स्टॉक टा डिक्लाइन होवारे स्टार्ट हुए स्टॉक्स आर नॉट एक्सपेक्टेड टू डू वेल ब्लू चिप कंपनी माने से कोई छि ब्लू चिप माने बेसिकली बडो कंपनी बा बहुत बडो कंपनी जेमती एचडीएफसी रिलायंस माने सब ब्लू चिप कंपनी
तेणु तुम जो ट्रेडिंग कर जानपर जो ब्लू चिप कंपनी ट्रेडिंग कले भल कि ना ओके सो दिज आर द टर्म्स एसोसिएटेड विथ कैपिटल मार्केट बहुत सारा टर्म अच्छी आ गए टर्म अच्छी वेंचर कैपिटलिस्ट आंजेल इन्वेस्टर आंचर इन्वेस्टर ओके तो से तुम देख कौन तो फास्ट टास्क मुझे देली अंकर इन्वेस्टर वर्सेस वेंचर कैपिटलिस्ट वर्सेस आंजेल इन्वेस्टर अंकर इन्वेस्टर वर्सेस वेंचर कैपिटलिस्ट वर्सेस आंजेल इन्वेस्टर तीन टा टेबल करियो हम जेंदी करथले तांकर फीचर तमे लिखिबो ओके तले तमे बेटर बुझी परिबो शॉर्ट नोट लिखिबो एटा फर्स्ट शॉर्ट नोट सेकंड शॉर्ट नोट ला इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर अथॉरिटी या विषय लिखिबो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर अथॉरिटी जोटे कि हमरो गिफ्ट सिटी गांधीनगर एबे एस्टेब्लिशमेंट हिची तापरे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज इंडियन गैस एक्सचेंज बेसिकली एत्रि किछि नाही खाली मन रखिबो जे केबे केबे एस्टेब्लिशमेंट हिची तारो हेड क्वार्टर कोठि अछि तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज 2008 रे अछि एस्टेब्लिशमेंट हिची तारो हेड क्वार्टर दिल्ली रे अछि तो बेसिकली एनर्जी माने आमे जेमति सोलार एनर्जी वाइंड एनर्जी तो से जो एनर्जी मानकर एक्सचेंज जो हुए सेटा को हमें एनर्जी एक्सचेंज कहउछि माने किना बिका हुए से एनर्जी को किना बिका हुए इंडियन गैस एक्सचेंज सेमति एथरे भी गैस किना बिका हुए बट मन रखिबो इंडियन गैस एक्सचेंज इज रेगुलेटेड बाय पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस रेगुलेटरी बोर्ड आउ इंडियन एनर्जी एक्सचेंज इज रेगुलेटेड बाय सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमिशन आउ गोटे लास्ट मु कहि फटका फटका कहि फटका मान कौन फॉरेन अकाउंट कंप्लायंस एक्ट जो मान एनपीएस अच्छी देखो फटका कंप्लायंस करने कहत तो बेसिकली कौन ना ये गोटे यूएस एक्ट सी कौन कौच ना मान टैक्स टैक्स जो इनफर्मेशन जो टास्क टास्क रिलेटेड टैक्स कंप्लायंस को लेकिन किसी अंडरटेकिंग गोटे देवाई पड़े से खाली जान आ क्रेडिट रेटिंग एजेंसी लास्ट आमर थी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी रे आमर कौन हुए ना गोटे कंपनी रो फाइनेंशियल पोजीशन बा क्रेडिट ऑर्डिनेंस को मेजर करे किए क्रेडिट रेटिंग एजेंसी बट मन रखिबो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को आरबीआई रेगुलेट करेनी किए रेगुलेट करे सेबी रेगुलेट करे तमे जते बले लोन नउचो सिविल स्कोर तमे अप्लाई कर सिविल स्कोर जदि भलो थाउची ताले तुमको भल लोन मिलूची ना नहीं सेमती बहुत सारा सेटा कौन सिविल कौन गोटे रेटिंग एजेंसी सेमती मेजर रेटिंग एजेंसी हमरो क्रिजिल इंडिया क्रा के आर आईक्रा ए सब जिन अच्छा ग्लोबल रेटिंग एजेंसी जो देखा फिच मोडिस आउ एस एंड पी स्टैंडर्ड एंड पोर सो दिज आर बेसिकली क्रेडिट रेटिंग एजेंसी कंपनी मानक फाइनेंशियल पोजिशन आउ क्रेडिट ऑर्डिनेंस जी मेजर करती क्रेडिट रेटिंग एजेंसी कहती क्रेडिट रेटिंग एजेंसी मानक रेगुलेट किए करे से भी रेगुलेट करे मेजर क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हमें मुंडी कहली क्रिजिल क्रिजिल इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च केयर आइक्रा ग्लोबल लेवल ले फिच मोदी आउ स्टैंडर्ड एंड पोर ओके आरो कोडी क्वेश्चन अछि को तो काली आ गोटे जिनस रही गला से जो इंश्योरेंस सेक्टर को तुम टे पढ़ आई आर डी आई को लेकिन जो अच्छी आई आर डी ए आई से क्वेश्चन आसो तो सही पार्ट टा को पढ़ी देव आउ सब क्वेश्चन आम दीटा चैप्टर आसो तीन टा चैप्टर गोटे से लिखाई थोड़ा देख थोर टैक्स टैक्स एंड पब्लिक फाइनेंस मनी एंड बैंकिंग फाइनेंशियल मार्केट आउ इंश्योरेंस इंश्योरेंस रो गोटे कि दुटा क्वेश्चन आसो ये चार टपिक भल से पढ़ कल एग्जाम दियो ओके सो थैंक यू ऑल ऑफ यू गुड नाइट बाय बाय